अरे पतलू मेरा पेप्सी छोड़ दो। नहीं छोड़ूंगा, ये पेप्सी मेरा है और मैं ही पीऊंगा। तुम ये पेप्सी अकेले नहीं पी सकता है। मुझे ये पेप्सी पीने से कोई नहीं रोक सकता है। बहुत टेस्टी है पेप्सी दोस्तों। पतलू मुझे भी 2 पेप्सी पीने, बहुत गर्मी है। ये लो, थोड़ा सा बचा है, पी लो पेप्सी। इसमें तो है ही नहीं पेप्सी। अगली बार की तरह इस बार भी पेप्सी वाली प्लास्टिक में पानी भर के चंपा के पास जाऊंगी। अरे चंपा, ये देखो ना, इस पेप्सी वाली प्लास्टिक में पेप्सी है ही नहीं, पानी निकला है, देख लो ना। लेकिन मेरे वाले प्लास्टिक में पेप्सी है, लेकिन मेरे वाले में तो पानी भरा हुआ है। लेकिन मेरे वीडियो पर 4 लाख लाइक होगा, तभी तुम्हें दूसरा पेप्सी दूंगी। प्लीज दोस्तों 4 लाख वीडियो पे लाइक कर दो। अच्छा ठीक है, दूसरा पेप्सी ले लो, तुम्हारे दोस्तों